तो मैं आ चुका हूं चित्रकूट रेलवे स्टेशन। अब हम वो जगह देखेंगे जहां राम ने अपने वनवास के 11 साल बिताए थे। ये है गुप्त गोदावरी गुहा, जहां कहते हैं श्री राम और लक्ष्मण ने छुपकर कुछ समय बिताया था। देखो गाइस, कैसे जानवरों की तरह सो रहे हैं ये गवार लोग। पूरी धर्मशाला जंगल बन गई है। सुबह हो गई है गाइस, सब जैसे किसी जंगली सपने से उठ रहे हैं। देखो उस भाई को, चप्पल ढूंढ रहा है नींद में ही।